मुझे अभी एक कॉल आई है, एक डॉगी परेशान है, कीड़े लगे हुए पपी के, तो देख के आता हूँ उसे क्या दिक्कत है। यहाँ पर है वो डॉगी जिसकी तबीयत खराब है, कितना प्यारा है। आ बाबू आ जाओ। अच्छा ये सब इनके कीड़े हैं? हाँ ये बहुत ज्यादा। हाँ बहुत सारे हैं। इनको अब दवाई लगा दी है, आराम से अपनी मम्मी के पास बैठे हुए हैं। एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फेक्शन और सैनिटाइज कर दिया इनको, सुकून से ये इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। अब चलते हैं।